पेट में दर्द हो रहा है बहुत ज्यादा, और इसीलिए फंसे हैं करवाने के लिए। 3-4-5 दिनों से दर्द है। चलो ठीक है, देखते हैं अभी। ठीक है, इधर कहीं दर्द है? यहाँ इसमें यहाँ दर्द है? इधर भी है क्या? हाँ, यहाँ नहीं, कमर में। यहाँ यहाँ है। हेल्प फॉर हेल्प आपने, हेल्प फॉर हेल्प आपने। लंबा सांस लो, छोड़ो। मम्मा इधर छोड़ो। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। गर्दन में लगता है। लंबा सांस लो, छोड़ो। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। डीप इनहेल, एक्सहेल, इनहेल, एक्सहेल, इनहेल, एक्सहेल, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। इधर छोड़ो, इधर छोड़ो। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। हाथ पे से देखो, ठीक है। छोड़ो छोड़ो। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। छोड़िए, लंबा सांस लीजिए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। छोड़िए। चलिए करवट लेकर कुछ कैसा लग रहा है? जितना दर्द था बॉडी में सब खत्म हो गया। बहुत अच्छा रिलैक्स लग रहा है। कमर में, गर्दन में सारा दर्द खत्म हो गया है। सब ठीक हो गया? सब ठीक हो आपके गया। जैसा जिनको दर्द हो उनको क्या कहेंगे? जल्दी से आइए और यहाँ पे रिक्वायरमेंट लीजिए यहाँ पर। और यहाँ पे अपना पूरा रिलैक्स होकर जाइए, आराम से पूरा हड्डी खुलवा के जाइए, बहुत अच्छा लगेगा। थैंक यू।